أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. صدق الله العظيم. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس, اور نہ ہو جاؤ ان جیسے جو کہ نکلے اپنے گھروں سے اتراتے ہوئے اور لوگوں کو دکھانے کو. ويصدون عن سبيل الله, اور روکتے تھے اللہ کے راستے سے. والله بما يعملون محيط, اور اللہ کے قابو میں ہے جو کچھ وہ کرتے ہیں. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ, اور جس وقت خوش نما کر دیا شیطان نے ان کی نظروں میں ان کے عملوں کو. وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمْ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ, اور بولا کہ کوئی بھی غالب نہ ہوگا تم پر آج کے دن لوگوں میں سے. وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ, اور میں تمہارا حمایتی ہوں. فَلَمَّا تَرَاتِ الْفِيَتَانِ, پھر جب سامنے ہوئی دونوں فوجیں. نَكَصَ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ, تو الٹا پھرا اپنی ایڑیوں پر. وقال انی بری منکم انی ارا ما لا ترون انی اخاف اللہ, اور بولا میں تمہارے ساتھ نہیں ہوں, میں دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھتے, میں ڈرتا ہوں اللہ سے. واللہ شدید العقاب, اور اللہ کا عذاب سخت ہے. گزشتہ درس کے اندر اس بات کا ذکر ہوا تھا کہ جہاد کے اندر کامیابی کے لیے اللہ رب العزت نے جو اصول بیان کیے ہیں اور جن باتوں کے خیال رکھنے کا کہا ہے, اس کے اندر ثابت قدمی ہے کہ انسان ثابت قدم رہے اور اللہ کا ذکر کثرت سے کرتا رہے اور اللہ کی اطاعت کرے, رسول کی اطاعت کرے, آپس کی لڑائی جھگڑوں سے بچے اور صبر کرے. ایک چیز باقی یہ بچی تھی کہ اخلاص اس کے اندر ضروری ہے کہ اخلاص کے ساتھ کام کرے, اس کا ذکر آج کے درس میں ہوگا انشاءاللہ. یہاں پر اللہ رب العزت فرما رہا ہے کہ وَلَا تَكُنُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِمْ بَطَرًا وَرِئَاءَ النَّاسِ, کہ بھئی ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ کہ جو نکلے تھے لڑائی کرنے کے لیے تو بڑے اتراتے ہوئے, غرور کرتے ہوئے, تکبر کرتے ہوئے گھروں سے نکلے تھے اور لوگوں کو دکھانے کے لیے نکلے تھے کہ بھئی اب ہم نکل رہے ہیں, اور خوب گانے والے بجانے والے اور اس کے ساتھ پھر بہت ناچنے والی عورتیں اور موسیقی کا سامان اور بہت کچھ ساتھ لے کر نکلے تھے. اور جب نکلے تو انہوں نے کہا کہ اب جو ہے ہم جائیں گے اور یہ مٹھی بھر مسلمانوں کو ختم کر لیں گے. یہ مشرکین مکہ کے حوالے سے کہ اب جب ہم جائیں گے تو ان کو ہم ختم کر دیں گے, یہ روز روز کا معاملہ جو ہے نا یہ باقی نہیں رہے گا. تو اللہ رب العزت مسلمانوں کو بتا رہے ہیں کہ بھئی تم لوگوں نے یہ کام نہیں کرنا, تمہارا کام کیا ہے یہ ہم نے بتایا کہ تم نے اللہ کا ذکر کثرت سے کرنا ہے, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنی ہے, تم لوگوں نے یہ کام کرنے ہیں. اور جب یہ کام کریں گے تو علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ مسلمانوں نے ان اصولوں کے اوپر عمل کرتے ہوئے بہت ہی کم وقت کے اندر عالم کفر کے اوپر غلبہ پایا. ابتدائی اسلام کے اندر ہر طرف کفر ہی کفر تھا, لیکن کیا ہوا, انہوں نے بہت ہی کم وقت کے اندر صرف نہ کہ علاقوں کے علاقے فتح کیے بلکہ لوگوں کے دل بھی فتح کیے ان اصولوں کے اوپر کاربند رہتے ہوئے. اور یہ اصول ہے کہ جب تم جنگ کے لیے نکلو تو پھر یہ غرور اور تکبر نہیں کرنا, پھر عاجزی اور انکساری کے ساتھ چلنا ہے, پھر اللہ سے دعائیں مانگتے ہوئے چلنا ہے, اللہ کے ساتھ تعلق قائم کر کے چلنا ہے. اور یہ جو کفر کا معاملہ ہے کہ لوگوں کو دکھانے کے لیے نکلتے ہیں اور اس طریقے سے ایک عیاشی کے لیے نکلتے ہیں, یہ کام تمہارا نہیں ہے. اب کفر تو دیکھ رہا تھا کہ مسلمانوں کی تعداد بڑی کم ہے اور یہاں پر ہم بڑے زیادہ تعداد کے اندر ہیں, حالانکہ ابو سفیان نے بتا بھی دیا تھا, ابو جہل کو پیغام بھیجا تھا کہ تم جو قافلہ لے کر جا رہے ہو, جو لڑائی کی غرض سے جا رہے ہو, تم واپس آ جاؤ, ہمارا قافلہ سہولت کے ساتھ پہنچ گیا, کوئی خطرہ نہیں ہے. اب اس نے کہا نہیں, اب کیسے ہو سکتے, ہم وہاں پر جائیں گے اور وہاں پر جا کر عیش کریں گے اور پھر گانے والی عورتیں گانا گائیں گی اور ہماری کفر کے اوپر ایک دھاک بیٹھے گی اور ہم وہاں جا کر 3 دن تک اونٹ ذبح کریں گے, وہاں لوگوں کی ضیافت کریں گے,
शराब की महफिलें चलेंगी, मौसीकी की महफिलें चलेंगी, वहां पर तो हमने मजे करने हैं, तो अब हम इसलिए जा रहे हैं मुट्ठी भर मुसलमानों का मामला खत्म कर देंगे। अब वो बाज नहीं आया, उसने कहा नहीं हमने तो ये करना है। अच्छा उन्होंने कहा ठीक है, फिर आप जब वहां पर पहुंचे उन्हें क्या पता था हमारे साथ क्या होने वाला है, ये तो तदबीर इन लोगों की थी, ये तो सोच इन लोगों की थी, अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ मामला कुछ और चल रहा था। अब फिर क्या हुआ, अल्लाह ने मुट्ठी भर मुसलमानों के जरिए कुफर का मामला खत्म किया और बड़े बड़े आइबाए कुफर जो थे उनकी कुछ लाशें गिरी, कुछ उसके बाद फिर वो कैद हुए और वहां पर जो इन्होंने ऐश इशरत करनी थी वहां इनके ऊपर मुसीबतें आना शुरू हो गई, और जो इन्होंने महफिल में से जानी थी और नगमे गाने थे वहां पर तो इन्होंने फिर नोहे शुरू कर दी और आहोजारी शुरू कर दी कि हमारे साथ ये क्या हो गया, अल्लाह के यहाँ मामला और चल रहा था, इनके यहाँ मामला और चल रहा था। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत मुसलमानों से ये कह रहे हैं ये काम तुम्हारा नहीं है, तुम्हारा काम आजिजी है, तुम्हारा काम इनकिसारी है, तुम्हारी जुबानों पे के ऊपर ऐशो इशरत और ये नगमे साजो सुरूर अच्छा नहीं लगता, तुम्हारी जुबानों के ऊपर तो अल्लाह का जिक्र अच्छा लगता है, तुम लोगों ने ये काम करना है और आपस की लड़ाई झगड़े नहीं करने, और अगर कोई मुसीबत आ जाए कोई परेशानी आ जाए तो उसके ऊपर शोर शराबा नहीं बल्कि उसके ऊपर सब्र करना है। तो बता रहा हूँ या नास के भाई लोगों को दिखाने के लिए भी कोई काम नहीं करना और इतराना भी नहीं है। और क्या हुआ, सुद्दून अन सबीलिल्लाह और रोकते थे अल्लाह के रास्ते से, ये जो काफिर लोग थे ये अल्लाह के रास्ते से लोगों को रोकते थे कि कहीं तौहीद के ऊपर कोई ना आ जाए, कहीं शिर्क को कोई छोड़ ना दे, कहीं कुफर को कोई छोड़कर इस्लाम कबूल ना कर ले, तो ये उसके रास्ते में रोड़े अटकाते थे, कभी तो उसको लालच देकर, कभी उसको डरा धमका कर, कभी किस अंदाज से, कभी किस अंदाज से, तो उसको रोकते थे। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं वल्लाहु बिमा यअमलून मुहीत, ये कुछ भी करते रहे तो अल्लाह के काबू में है जो कुछ वो करते हैं, कि जो कुछ कर रहे हैं, जो प्लानिंग कर रहे हैं, जो मंसूबे बना रहे हैं, ये अपने मंसूबे बनाते रहे, सब कुछ तो मेरे कुदरत में है, सब कुछ का इहाता तो मैंने किया हुआ है, सारे मामला तो मेरे इख्तियार के अंदर, मैं देखता हूँ ये क्या करते हैं। वही ज़य्यन लहुम शैतान अमालहुम, और जिस वक्त खुशनुमा कर दिया शैतान ने उनकी नजरों में उनके अमलों को। अब यहाँ पर एक और मामला है, कुरैश वालों का बनी कनाना के साथ जो है ना वो टक्कर चलती थी, बनी कनाना एक बड़ा वसी कबीला था, बड़ा कबीला था, और उसका जो सरदार था उसका नाम था सुराका बिन मालिक, ये उनका सरदार था। अब कुरैश लड़ने के लिए तो जा रहे थे मुसलमानों के साथ, उनके जहन में भी ये था कि अब हम इनको खत्म कर देंगे, लेकिन एक खौफ और डर उनके दिल के अंदर ये था कि कहीं बनी कनाना वाले जो है ना ये हमारा मामला खराब ना कर दे, क्योंकि उनके साथ भी इनकी टक्कर चल रही थी, कहीं मुसलमानों की हमायत ना कर दे, हमारी मुखालफत में ना आ जाए, अगर ये मुसलमानों की हमायत के अंदर आ गए तो हमारे लिए तो मुश्किल पैदा हो जाएगी। लिहाजा अब क्या किया, अब शैतान ने अपना काम दिखाया, ये बदबخت हमेशा से दोनों मरियां करता रहा, अब इसने क्या किया, ये सुराका बिन मालिक की शक्ल में अबू जहल के पास पहुंचा, सुराका बिन मालिक जो है ना वो सरदार था इनका बनी कनाना था, उनकी शक्ल में पहुंचा और जाकर अबू जहल से कहने लगा हमारी तरफ से बेफिक्र रहो, हम तुम्हारे साथ नहीं लड़ेंगे, और हाँ अगर कोई मुश्किल पेश आ गई तो हम तुम्हारी मदद भी करेंगे, लिहाजा परेशान होने की जरूरत नहीं, बेगम हो मुसलमानों को मारो पिटाई करो इनकी। अभी यहाँ से अबू जहल भी बड़ा खुश होकर कहा चलो ये मामला तो ठीक हो गया, बनी कनाना की तरफ से हमें कोई फिक्र नहीं है। लेकिन हुआ क्या, जब ये आमने सामने फौजियां हुई, लश्कर आमने सामने हुए, अब सुराका बिन मालिक जो था वो अबू जहल ने उसके हाथ में हाथ दिया, भी इसने जब देखा कि भाई सामने, उसने कहा भाई मैं तुम्हारे साथ नहीं लड़ता, हाथ छुड़ा रहा था अपना। अबू जहल ने कहा भाई ऐन लड़ाई के वक्त जब एक जबरदस्त किस्म की लड़ाई चल रही है, अब हमें तुम्हारी हिमायत की जरूरत है, अब तुम भाग रहे हो। उसने कहा नहीं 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 मैं तुम्हारा साथ नहीं दे सकता, मैं जो कुछ देख रहा हूँ वो तुम नहीं देख रहे। उसने देख लिया था हजरत जिब्राइल को, मिकाइल को, अल्लाह की तरफ से उतरते हुए फरिश्तों को देख लिया, अब तो वो भाग गया। उसने कहा जी मैं तो नहीं रुक सकता, मुझे तो खौफ है अपनी जान का, मैं भागता हूँ। तो उसने कहा भाई ऐन वक्त में तुम कहाँ भाग रहे हो भाई, हमारा साथ दो। उसने कहा नहीं नहीं मेहरबानी तुम्हारी। तो ये आमाल को कि भाई ज़य्यन लहुम शैतान आमालहुम, और जिस वक्त खुशनुमा कर दिया शैतान ने उनकी नजरों में उनके अमलों को भी, तुम ठीक कर रहे हो, तुम जबरदस्त हो, हम तुम्हारा साथ देंगे, जो तुम करे बस ठीक है बिल्कुल। वकाल ला गालिब लकुम अल्यौम मिन अन्नास, और उनसे क्या कहने लगा और बोला कि कोई भी गालिब ना होगा तुम पर आज के दिन, आज तुम पर कोई गालिब नहीं आएगा, तुम गालिब होकर रहोगे मिन अन्नास लोगों में से। वह इन्नी जार लकुम, और मैं तुम्हारा हमायती हूँ, ये तुम हमारे कबीले से डरे हो, डरो नहीं, हम तुम्हारी हिमायत करेंगे, हम तुम्हारे साथ हैं। फलम्मा तरात अल्फियतान, फिर जब सामने हुई दोनों फौजें, नकस अला अक्बे, तो वो उल्टा फिरा अपनी एड़ियों पर, अब वो भागने लगा। उसने कहा भाई मेरा काम यहाँ पे नहीं होगा, मैं भाग रहा हूँ। वकाल इन्नी बरी मिनकुम, और बोला मैं तुम्हारे साथ नहीं हूँ, इन्नी अरा मा ला तरऊन,
मैं देखता हूं जो तुम नहीं देखते, मैं जो कुछ देख रहा हूं। बुजालत ने कहा भी कहां जा रहे, उसने कहा नहीं, जो कुछ मैं देख रहा हूं तुम नहीं देख रहे, अब तो मेरी पिटाई का वक्त आ जाएगा। मैं इन्नी अखाफुल्ला, अच्छा आगे शरारत देखे, इन्नी अखाफुल्ला कि मैं डरता हूं अल्लाह से। शैतान कह रहा है, उस क्या कह रहा है, इन्नी अखाफुल्ला कि मैं अल्लाह से डरता हूं, और भाग रहा है वहां से। उसने कहा नहीं, ये तो मामला हो जाएगा। तो कदादा फरमाते हैं कि ये इसने झूठ बोला है, ये झूठा इंसान है, अगर ये अल्लाह से डरता तो तौबा ना कर लेता। इसको पता था मुझे कयामत तक की मोहलत मिली हुई है। दूसरी बात यह कि इसको पता था मुझे कयामत तक की मोहलत मिली हुई है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे कुछ नहीं कहना कयामत तक, और इसको इस बात का खौफ हो गया था कि ये ना कि आज ही कयामत बर्पा हो जाए। बहरहाल ये जो खुशियां मनाने आए थे और बड़े नाजो अंदाज के साथ आए थे, अल्लाह ने क्या किया, ऐसा मामला किया कि कुफर का मुकम्मल तौर पर अल्लाह ने एक मुसलमानों की धाक कुफर के ऊपर बिठा दी कि थोड़े से मुसलमान थे, देखो इनका क्या हाल हुआ। और ये पहला मार्का था एक मुसलमानों की फतह के लिए बदर का, अल्लाह ने एक संगे बुनियाद रख दिया कि अब मुसलमान उभरेंगे, अब मुसलमान उठेंगे, क्योंकि अब कुफर के ऊपर इनका क्या हो गया, रोब और दबदबा बैठ गया। वल्लाहु शदीदुल अक़ाब, और अल्लाह का अजाब बड़ा सख्त है। ये कुफर के ऊपर अल्लाह का ये अजाब की एक सूरत में जंगे बदर का मामला हुआ। और जो शैतान का मामला है, तो मुस्तकिल हमेशा से धोखे में धोखा ही देता रहता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत एक जगह फरमाते हैं, यअइदुहुम वयमन्नीहिम वमा यअइदुहुम शैतानु इल्ला गुरूरा, ये बड़े वादे करता है, बड़े तसलियां देता है, सब कुछ करता है, लेकिन होता क्या, ये सारा का सारा इसका धोखा होता है, ये सिर्फ फरेब होता है। ये हकीकत में कोई ऐसा है नहीं है कि इंसान के साथ बड़ा मुखलिस होता है। इसी तरह सूरह हशर के अंदर भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, कमसली शैतान इक काल लिंसान इकफुर फलमा कफर काल इन्नी बरीउ मिनकुम इन्नी अखाफ अल्लाह रब्बिल आलमीन, के इंसान के लिए बड़े मुजयन करते, उसके माल पे ठीक है, तुम सोए रहो, तुम्हारे लिए बड़ी सहूलत है, हराम भी खा लो, फलां भी कर लो, फलां भी कर लो, अल्लाह की नाफरमानी भी कर लो, बड़े खुशनुमा उसको मालूम होती है सारी चीजें, और बड़ा साथ देता है। फिर आखिरत में क्या होगा, जब भाई ये तो हमारा इसने हमसे करवाया है, तो इन्नी बरीउ मिनकुम, मैं तुमसे बरी हूँ, मैंने तो तुम्हें सिर्फ मशवरा दिया था, मैं तो तुम्हें सिर्फ बता रहा था कि यूं भी कर सकते हो, मेरे ऊपर ना डालो कि मैं तुम्हारे साथ, मैंने तुम्हें जबरदस्ती करवाया था, लिहाजा अब जो कुछ तुमने किया वो मैं तुम्हारे से बरी हूं, मैं तुम्हारा साथ नहीं दे सकता इस वक्त कि तुम मेरे ऊपर डाल दो कि मैंने एक मशवरा दिया था, बस वसा डाला था, हाँ भाई ये भी कर सकते हो, यूं भी फ्रॉड कर सकते हो, यूं भी धोखा दे सकते हो, करते हो तो करो, अब तुमने कर लिया, उस वक्त तुम्हें अच्छा लगा, इन्नी बरी हूं, मैं तुम्हारे से बरी हूं। और आगे फिर क्या कहा, इन्नी अखाफुल्लाह रब्बल आलमीन, ये फिर इसका झूठ के भाई मैं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से डरता था, तो ऐसा होता नहीं है। इसलिए शैतान की हमेशा उससे बचना चाहिए। देखिए जो गुनाह होते हैं ना, मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखे, ये गुनाह ऐसे है ना कि इंसान को जैसे वो नहीं मीठी खारिश लगी होती, खारिश करता है उसको मजा आता है और खारिश करने का दिल करता है, वक्ती तौर पे तो उसको मजा आ रहा होता है कि वो खारिश कर रहा है, लेकिन जब वो खारिश करके फारिग हो जाता है, फिर देखते हो वो इतना जख्म बन चुके हैं, ये तो पूरी बीमारी बन चुकी है, फिर उसके इलाज की उसको फिक्र पड़ती है। तो गुनाह भी ऐसे वक्ती तौर पर तो उसको मजा आता है, लेकिन आखिरत के अंदर क्या होगा, वो फिर एक अजाब की सूरत में उसके सामने आएगी कि भाई ये जो तुम दुनिया के अंदर कर रहे हो, ये देखो क्या है तुम्हारे लिए, उस वक्त तो तुम्हें मजा आ रहा था, लेकिन अब ये देखो कितना तुम्हारे लिए बीमारी बन चुके हैं। तो बहरहाल अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें कुरान की सही समझ नसीब फरमाए।